अंशुल भाई, कृपया करके जरा सा समय निकालकर फोन उठा लीजिए। आपका फोन बज रहा है मिस्टर अंशुल। हेलो मिस्टर अंशुल, प्लीज पिक अप द कॉल। अंशुल जी, आप अपना फोन उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। बहुत ही जरूरी बात करना है मिस्टर अंशुल आपसे किसी को। कृपया करके जितना जल्द हो सके फोन उठा लीजिए अंशुल जी।